कमिंग ऑन टू चैप्टर नंबर 30 ऑफ कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर विच वी विल टॉक हियर अबाउट द टॉपिक रेफरेंस एंड रिवीजन। ओके, रेफरेंस एंड रिवीजन के टॉपिक के बारे में हम लोग आज बात करेंगे चैप्टर 30 में। सेक्शन 395 क्या होगा आप बात करता है, सेक्शन 395 बात करता है रेफरेंस टू हाई कोर्ट, यानी कि क्वेश्चन इज व्हेन डज अ पर्टिकुलर केस रेफर टू द हाई कोर्ट। ठीक है, ये कब होता है, तो इसका आंसर है व्हेन एनी कोर्ट सेटिस्फाइड दैट द केस पेंडिंग बिफोर इट इन्वॉल्व्स अ क्वेश्चन। ओके, किस बारे में क्वेश्चन, क्वेश्चन एज टू द वैलिडिटी ऑफ एन एक्ट ऑर्डिनेंस रेगुलेशन और एनी प्रोविजन विद इन इट। ओके, डिटर्मिनेशन ऑफ विच इज नेसेसरी फॉर द डिस्पोजल ऑफ द केसेस, इज ऑफ द ओपिनियन दैट पर्टिकुलर कोर्ट इज ऑफ द ओपिनियन दैट सच एक्ट ऑर्डिनेंस रेगुलेशन और प्रोविजन इज इनवैलिड और इनऑपरेटिव। तो स्टूडेंट्स, मैं आपको यहाँ पे ये बता देता हूँ कि सेक्शन 395 बात करता है रेफरेंस टू हाई कोर्ट, यानी कि हाई कोर्ट में कब मैटर रेफर कर दिया जाता है। ठीक है, तो इसमें आंसर तुम्हारा ये है कि जो भी कोर्ट्स होते हैं, जो ट्रायल कोर्ट्स होते हैं, सबॉर्डिनेट कोर्ट्स होते हैं, जिनके केस, जिनके यहाँ पे केस लगा हुआ है, तो अगर वो पर्टिकुलर कोर्ट सेटिस्फाई हो जाता है दैट द केस इज पेंडिंग बिफोर इट involves a question of law, involves a question of law, and that question is as to the validity of a particular act, ordinance, regulation, or any provision, any of the provision in that particular act. मतलब कि एक particular act valid है, एक particular ordinance, regulation या provision valid है कि invalid है, जब ऐसा सवाल कोई खड़ा हो जाता है, and it is necessary, it is important to determine those things of which it is necessary for the disposal of the cases, then that particular court is of the opinion that such act, ordinance, regulation or provision is invalid or inoperative. ऐसे cases में वो जो particular court होती है वो उस particular case को high court को refer कर देती है, ये देखने के लिए कि आप इसको देखिए, क्योंकि that particular thing has not been held invalid or inoperative by the High Court or the Supreme Court. इसलिए, और जो भी High Court का decision इस पे होता है, वो trial court को, but obvious है, compliance उसका करना पड़ेगा. Okay? But that particular act, ordinance, or the provision or the regulation has not been declared so by the High Court or the Supreme Court. Okay, the same is there then referred to the High Court for effective disposal. वो particular case को High Court को refer कर दिया जाएगा effective disposal के लिए. Sessions Court or Metropolitan Magistrate, if any question of law arises, refer the same to the High Court. Sessions Court या Metropolitan Magistrate Court में अगर कोई भी case आता है और ऐसा question of law कोई arise होता है, then that particular case is referred to the High Court. फिर High Court उसको देखता है और जो भी appropriate orders pass करता है High Court, Sessions Court को या फिर subordinate courts को, उसको compliance करना पड़ेगा. Till the final disposal of case, the accused is either committed to jail or released on bail. यानी कि जब तक केस फाइनली डिस्पोज ऑफ नहीं हुआ था, जब तक रिवीजन, जब तक रेफरेंस पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हो जाता, डिस्पोज ऑफ नहीं होता एक पर्टिकुलर केस, तो जो एक्यूज्ड है वो या तो जेल में चला जाएगा, उसे जेल भेज दिया जाएगा, या फिर ही विल बी रिलीज्ड ऑन बेल एज द केस मे बी। ओके, सेक्शन 396 बात करता है डिस्पोजल ऑफ केस according to decision of High Court, यानि कि according as per the decision of the High Court, cases का निस्तारण होना, उनका disposal होना। आइए कुछ important points पढ़ लेते हैं इसमें। When cases are referred to the High Court shall pass such orders as it thinks fit. Okay? जब cases High Court के पास refer होते हैं, तो High Court को कुछ ऐसे order pass करता है, जो कि उसे लगता है, with reasonable reasons, उसे लगता है कि उस समय के लिए वो सही है। shall render a copy of its order to the court from where reference came. वो High Court जब भी एक particular reference matter पे decision देगा, order देगा, तो उसकी एक copy उस subordinate court को render कर देगा जहां से वो particular case reference से आया है. Okay?
The lower court will then dispose of the case to the said order. उस order के accordingly जो lower court है, जो subordinate court है, वो अपना decision finally create कर देगी. Okay? The High Court will direct by whom cost of reference to be paid. अब जो reference application का cost है, जो पूरी प्रक्रिया का cost है, ये कौन पे करेगा, किस पार्टी के द्वारा पे किया जाएगा, ये हाई कोर्ट डायरेक्ट करेगी एज द केस मे बी. ओके, सेक्शन 399 बात करता है सेशंस जज पावर ऑफ रिवीजन. सेशन जज की पावर रिवीजन करने के लिए. फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि जब भी एक फाइनल ऑर्डर जजमेंट पास होता है किसी कोर्ट के द्वारा, चाहे वो क्रिमिनल कोर्ट हो, चाहे वो सिविल कोर्ट हो, अंडर सीआरपीसी हो या अंडर सीपीसी हो, हमेशा फाइनल ऑर्डर जजमेंट के बाद ही आपका रिव्यू, रिवीजन या अपील डाली जा सकती है. ओके, बीच में, किसी भी केस के बीच में ये रेमेडीज अवेल नहीं की जा सकती हैं. रिव्यू जो होगा वो हमेशा उसी कोर्ट में पड़ेगा जिस कोर्ट से फाइनल ऑर्डर जजमेंट निकला है. रिवीजन हमेशा हायर कोर्ट ऑफ लॉ से पड़ेगा और अपील एज पर द एपलेट प्रोविजंस जो चल रहे होंगे अकॉर्डिंग टू द स्टैट्यूट, उस हिसाब से अपील पड़ेगी. ओके, चलिए आइए सेक्शन 399 पढ़ते हैं. सेशंस जज पावर ऑफ रिवीजन. एप्लीकेशन विल बी मेड फॉर रिवीजन बाय द एप्लीकेंट और हिज प्लीडर इन द कोर्ट ऑफ लॉ. जो भी एप्लीकेशन होगी, रिवीजन एप्लीकेशन होगी, वो बाय द प्लीडर और बाय द पार्टी विल बी मेड बिफोर द सेशन जज इन द कोर्ट ऑफ सेशन. एप्लीकेशन मेड बिफोर द सेशन जज. ओके, द डिसीजन ऑफ सेशन जज इन रिलेशन टू सच एप्लीकेशन शैल बी फाइनल. यानी कि रिवीजन एप्लीकेशन से रिलेटेड जो भी डिसीजन होगा सेशन जज का, डेट विल बी फाइनल एंड बाइंडिंग टू ऑल. ओके, आफ्टर द फाइनल डिस्पोजल ऑफ रिवीजन एप्लीकेशन इन सेशन कोर्ट, नो फर्दर प्रोसीडिंग्स बाय वे ऑफ रिवीजन शैल बी एंटरटेन्ड बाय द हाई कोर्ट और एनी अदर कोर्ट. इंपॉर्टेंट है ये फ्रेंड्स जानना कि जब भी फाइनल डिस्पोजल हो जाता है रिवीजन एप्लीकेशन का सेशंस कोर्ट से, तो उसके रिगार्ड में कोई फर्दर प्रोसीडिंग्स या कोई भी रिवीजन इनिशिएट नहीं किया जा सकता, वो एंटरटेन नहीं किया जाएगा बाय द हाई कोर्ट और एनी अदर कोर्ट. मींस सेशंस जज के यहाँ जब एक बार रिवीजन एप्लीकेशन लग गई है, उस पर जो भी डिसीजन आ गया है, दैट विल बी फाइनल एंड बाइंडिंग अपॉन ऑल. ओके, accordingly under section 400, अगर हम section 400 पढ़ते हैं, additional session judge जो है, shall exercise all powers and functions to that of a session judge, okay? In relation to cases transferred to it by general or special order, यानी कि जो additional session judge होता है, session judge के just आपका क्या कहते हैं, एक तरीके से predecessor जो होता है, वो सारे केसेस डील करेगा, सारे केसेस उसके पास ट्रांसफर होके जो भी आएंगे, वो पावर्स एंड फंक्शंस टू डेट ऑफ अ सेशन जज अटेन करेगा, और जो भी केसेस उसके पास ट्रांसफर होके आएंगे, जो भी उसको डेलीगेट किए जाएंगे, वो उसको उसका कंप्लायंस करेगा और उसके रिड्रेसल के लिए पूरी तरीके से एज पर द लॉ कार्रवाई करेगा. ओके, ये जो एडिशनल सेशन जज को पावर फंक्शन दिए जा सकते हैं, ये थ्रू जनरल या फिर स्पेशल ऑर्डर दिए जा सकते हैं. ओके,